जाना હવે કફ થેરેપી ચાલુ कर रहा हूँ कफ थेरेपी मनता अभी खांसी रे मनता अभी खांसी रे एक है ड्राई कफ जिनमें गबड़ा में कोई नहीं थी एक है खोकारा कफ दैट इज प्रोडक्टिव कफ હવે तो मैंने बताया ड्राई कफ है मतलब कफની જરૂરત જ નથી यार આપણને फिर भी आदमी कफ क्यों कर रहा है क्योंकि ब्रेन में दिक्कत થઈ ગઈ કેમ दिक्कत થઈ ગઈ है भाई यार लागी રહ્યું ब्रेन में इन्फेक्शन ની वजह से एंटीट्यूसिव वाला में सिंपल सी बात व्हाट इज एंटीट्यूसिव दैट इज આપણે ભણ્યું है ઓપિયોઇડ सीधी बात है डेक्स्ट्रोमिथाप्रेम આપણે दिमाग में આવ્યું है क्लोनिडीन આપણે दिमाग सॉरी कोडीन આપણે दिमाग में આવ્યું है ફોલકોડીન मॉर्फिन यूज फॉर मॉडरेट टू सीवियर कफ लेकिन एडिक्टिव रहे डेक्स्ट्रोमिथाप्रेम નો एडिक्टिव पोटेंशियल कम रहे एनएमडीए ब्लॉकर रहे एसोसिएटेड विथ हेलुसिनेशन एडिक्शन हाई एब्यूज पोटेंशियल ठीक है एंटीट्यूसिव ड्रग सीधू नहीं से पूछिए सेंट्रली एक्टिंग एंटीट्यूसिव्स एंटीस्टामिन विथ एसीएच एंटागोनिज्म दैट इज देख मो तने बात भरूँ 3 चीज़ें कन्फर्म आलवी कफ में ब्रोंकोडायलेटर सेल्ब्यूटामोल नहीं આપણે સેલ્બ્યુટામોલ ટર્બિટલી M3 એન્ટાગોનિસ્ટ દેટ આર પેસિવ બ્રોંકોડાયલેટર ઇપ્રાટ્રોપિયમ ટ્રાઇટ્રોપિયમ આજે આપણે ભણીએ અસ્થમામાં ઈ તાલવસે ખલાસ કરી વાત एंटीट्यूसिव वाले ड्राई कफ में ने म्यूकोकाइनेटिक्स दैट इज कफ एक्सपोर्टेंट मतलब जिससे कफ काढ़ी हटेंगे एंटीट्यूसिव वाली इनको मतलब नहीं कफ नहीं रहेगा हवाई जाएगा आदमी खत्म थी जाएगा यार महीने में ड्रिप कर ही जाएगा पूरा कफ दिक्कत ही जाएगा गलत नहीं आएगा एंटीट्यूसिव सप्रेस मेडुलरी ठीक है ये अलग बात है कफ एक्सपोर्टेंट इन प्रोडक्टिव कफ अवॉइड ड्राई कफ कोई मतलब नहीं कफस नहीं मैं तो तोड़वा भाई तू मैं गुआना फेनेसिन हूँ तोड़वाएगा मैं जाएंगे भाई ठीक है अब एम है कि डेम्यूसेंट खांसी ने मारो तो गाबड़ दुखी क्यों अरे बोली ने गाबड़ दुखी क्यों है तो ही तू ग्लिसरीन ले ले लॉजेंजेस ले ले अरे लॉजेंजेस टैबलेट रहे मस्त मजा आ जाएगा नहीं यार लिक्यो विक्स लॉजेंजेस में हूँ आवे विक्स लिकोरस यूज्ड इन बोथ टाइप ऑफ कफ ठीक है अब एंटीस्टामिन विथ एसीएच एंटागोनिज्म दैट इज एंटीस्टामिन की माला यस सिंपल सी बात है यार कफ हो रहा एंटीस्टामिन दी यस खांसी कम हो जाएगी एंटीस्टामिन दिए ब्रोंकोडायलेशन होगा यार होगा नहीं होगा ब्रोंकोडायलेशन ऐसी कोशिश तो होगी मेरे हिसाब से प्रोमिदाजिन डाइफिन डिक्रीज इन सिक्रीशन होगा ना मेनली तो प्रोमिदाजिन डाइफिनाइड्रामीन क्लोरफेनरमीन फेनरमीन ठीक है आल सिट्रीजिन लिवोसिट्रीजिन याद नहीं हम लाए होता है सेकेंड जनरेशन में सब याद मैंने सब याद है बेटा चल साइड इफेक्ट की बात करते हैं घर तो सिडेशन ड्राई माउथ यूरिन रिटेंशन ब्लर विजन फिक्स साइड इफेक्ट हाँ यार मन भारो વધારે તો આ મને ગમકી ના સાઈડ ઇફેક્ટ પણ યાર આ તો એકદમ એન્ટીકોલિનર્જિક સાઈડ ઇફેક્ટ યાર एंटीस्टामिन विथ एंटीकोलिनर्जिक एक्शन कौन है मस्त है विथ एसीएच एंटागोनिज्म एसीएच एंटागोनिज्म तो M3 रिसेप्टर में भी एंटागोनिज्म में जो एक्ट करी तो प्रोमिदाजिन डाइफिनाइड्रामीन अच्छा है એટલે તને क्या लेके कफ में सिडेशन ड्राई माउथ यूरिन टेंशन ब्लर विजन ठीक है एरिपिटेंट दैट इज NK1 एंड सब्सटेंस P एंटागोनिस्ट यूज इन कीमो इंड्यूस डिले नोजिया एंड वॉमिटिंग एरिपिटेंट अपने बनी हुए हैं कीमोथेरेपी इंड्यूस नोजिया एंड वॉमिटिंग में भी NK1 एंड सब्सटेंस P नो एंटागोनिस्ट है यूज इन कफ्स एसोसिएटेड विथ कीमोथेरेपी एरिपिटेंट एंटीट्यूसिव पेरिफेरल एक्टिंग ड्रग सबसे पहले क्रोमाइलॉन सोडियम में बीजू बेंजोनेट इज हॉडल अच्छी बेंजोनाटेट अरे बेंजोनाटेट इज अ पेरिफेरल है आ मसल्स ने से रिलैक्स करावी दो लंग्स ताकि खासवा में मार करवा जाए तो आए कामस नहीं करेगा तकलीफ नहीं थाएगा ने मसल्स ने काम करे वाल कफ करेगा मोग्यूस्टीन दैट इज एक्सपेरिमेंटल ड्रग आगू मरवा दे ठीक है कुल मिलाइन पेरिफेरल नाम से याद रखा बैक्लोफिन गाबा एगोनिस्ट मसल रिलैक्सेंट है गम से गाबा बी शायद एगोनिस्ट क्रोमाइलॉन सोडियम यूज फॉर एस इनहिबिटर ठीक अब कफ एस इनहिबिटर इंड्यूस कफ है कौन क्रोमाइलॉन सोडियम बेंजोनाटेट पेरिफेरली एक्टिंग याद रखो पेरिफेरली एक्टिंग एंटीट्यूसिव किया लंगा ड्राई कफ में पशु के तो यार मान अटक करी आने प्रोडक्टिव कफ में आल डाले पास गाड़ो दीजिए वो तो कहो
હાલી શકે શાયદ, ગમે એનો આઈડિયો ને આપણે લેકિન યાર એક વાત કન્ફર્મ હે કે આપણે જે હે ને કફ એક્સપોર્ટરેન્ટ છે અગલા ભણવાનો ઈ ટ્રાય કફ મેં હાલવાનો કોઈ સેન્સ નથી. મતલબ ગુઆના ફેનેસિનની સીસી હે ગુઆના ફેનેસિન આ હું કરીને સિક્રેશન વધાવી રહી, સિક્રેશન વધાવીને પૂરું કફ એ પેટ में પડાવી દઈ શાયદ યાર, યા फिर પાણી હરખું સિક્રેશન કરાવે તો કે કફ બહાર આવે, કફ જમી જ જો હે, कफ जमी जो है एक तो ये है कि मैं मुतरी ना ढीलो कर दो, बर्फ जमी जाए तो શું કરા આપણે બે તરીકા કરો, એક તો આપણે પાણી સુડમય પછી બરફ કાઢી લે, બીજો તરીકો એ છે કે બરફ તૂટી આખો ને કાઢી દે, બેટર પાણી છોડવા વાળો તો ગુઆનો ફેનેસિન, પોટેશિયમ સિટ્રેટ, પોટેશિયમ આયોડાઇડ, યાર પોટેશિયમ આયોડાઇડ પાછું આવ્યું હું આ તો થાઇરોઇડ બી આપણે યુઝ કર્યું હે, સોડિયમ આયોડાઇડ, પોટેશિયમ આયોડાઇડ, સોડિયમ સિટ્રેટ, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट घनी फर આપણે વાસ્યું है यार, दिस इज अ ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंस सोडियम सिट्रेट, याद रखो सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम सिट्रेट આ सब माला सिट्रेट इज इनहेंसर, ठीक है. विटामिन सी मतलब जे है दैट इज एन इनहेंसर मेरी जान, એટલે સ્પાલો breaks down mucus mucolytic ambroxol acetyl cysteine that is an paracetamol and acetyl cysteine ભાઈ હું લાગે તને એટલે પોઈઝનિંગ में નથી હાલતો એનેસિટાઇલ સિસ્ટમ, અરે કેન્સર में તકાત હાલતો बात करे यार મારી જાન, એમ્બ્રોક્સોલ એસિટાઇલ સિસ્ટીન મ્યુકોલાઇટિક હે બ્રોન્ક, અરે કેન્સર ની તુડિયા કે જે એસિટાઇલ સિસ્ટીન હું વાળ મ્યુકસ ને તોડેગા, એમ્બ્રોક્સોલ કાર્બોસિસ્ટીન એરોડોસ્ટીન કાર્બોસિસ્ટીન બ્રોમ હેક્સીન, અરે હું વાત કરે मेरी जान, चल बाय बाय.